अंदर आओ। हाँ चलो चलो अंदर जाओ। घर में बैठा जाता है, हमेशा नहीं घूमा जाता है ना। ये तो घर में कोई कब्जा कर लेगा तो। घर में पीकू कब्जा कर लेगा, तुम्हारे घर में पड़ोसी कब्जा कर लेगा। हाँ ये देखो जाड़ा लग रहा है इसको, कान खड़े हैं इसके, रोए खड़े हो रहे हैं सब। चलो आओ।